श्रोते नमस्कार आजच्या वृत्तविशेष कार्यक्रमात आपलं स्वागत केवळ भारतीयांनाच नव्हे तर संपूर्ण जगाचं लक्ष लागलेल्या भारतीय लोकसभा निवडणुकांचं आज बिगुल वाजलं केंद्रीय निवडणूक आयोगाचे मुख्य आयुक्त राजीव कुमार आयोगाचे आयुक्त सुखविंदर संधू आणि ज्ञानेश कुमार यांनी आज लोकसभा निवडणुकीच्या कार्यक्रमाची घोषणा करत निवडणुकीच्या तारखा जाहीर केल्या लोकसभा निवडणुकीच्या या कार्यक्रमाविषयी आजच्या वृत्तविशेषमध्ये आपण जाणून घेणार आहोत हो जगातली सर्वात मोठी आणि जिवंत लोकशाही अशी ओळख असलेल्या भारतात लोकसभा निवडणुकीसाठीचा कार्यक्रम आज घोषित करण्यात आला यावर्षी सोळा जून रोजी लोकसभेचा कार्यकाळ संपणार आहे त्यामुळे भारत निवडणूक आयोगानं नवी दिल्लीत आयोजित केलेल्या पत्रकार परिषदेत मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार यांनी वर्ष दोन हजार चोवीस साठीच्या लोकसभा निवडणुकीच्या तारखा आज जाहीर केल्या त्यानुसार लोकसभा निवडणुकीसाठी सात टप्प्यांमध्ये मतदान होणार आहे यातील पहिल्या टप्प्यासाठी देशातल्या एकशे दोन लोकसभा मतदारसंघात एकोणीस एप्रिल रोजी मतदान होणार आहे सव्वीस एप्रिल रोजी दुसऱ्या टप्प्यात एकोणनव्वद जागांसाठी तिसऱ्या टप्प्यात सात मे रोजी चौऱ्याण्णव जागांसाठी चौथ्या टप्प्यात तेरा मे रोजी शहाण्णव जागांसाठी पाचव्या टप्प्यात वीस मे रोजी एकोणपन्नास लोकसभा मतदारसंघांसाठी सहाव्या टप्प्यात पंचवीस मे रोजी सत्तावन्न जागांसाठी तर सातव्या टप्प्यात एक जून रोजी सत्तावन्न लोकसभा मतदारसंघांसाठी मतदान प्रक्रिया पार पडणार आहे आणि चार जून रोजी मतमोजणी होईल महाराष्ट्रातल्या अठ्ठेचाळीस मतदारसंघांसाठी पाच टप्प्यांमध्ये मतदान होणार आहे याविषयी बोलताना मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार म्हणाले शेड्यूल ऑफ द लोकसभा पोल फेज वन विल डू इट इन सेवन फेजेस एज वॉज डाइम से थर्टीएथ मार्च एंड डेट ऑफ पोल वुड बी नाइनटीन ऑफ अप्रिल इसमें फेज वन का शेड्यूल एक दिन से हमें दो बार करना पड़ रहा है फिर बिहार के लिए वहां एक फेस्टिवल है तो नोटिफिकेशन की डेट सेम है लेकिन बस लास्ट डेट ऑफ विड्रॉल हमें 30 मार्च की जगह 2 अप्रैल सिर्फ बिहार के फर्स्ट फेज के लिए करनी पड़ रही है क्योंकि वहां त्योहार हैं। और 19 अप्रैल को यहाँ बोटिंग होगी और पूरी कंट्री में 4 जून को काउंटिंग होगी सेकेंड फेज सेकेंड फेज और फर्स्ट फेज में इक्कीस स्टेट जाएंगी पोल में फेज वन में इक्कीस राज्य पोलिंग में जाएंगे और फेज टू में उसमें से और राज्य जुड़ जाएंगे फेज थ्री फ्रॉम ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल एंड डेट ऑफ पोल विल टोटल ट्वेल्व स्टेट उस समय में जा रही होंगी और इस फेज में तीन नए राज्य में चुनाव शुरू होगा इसका मैप कुछ इस तरह से दिखाई देगा राजस्थान हम कवर कर चुके होंगे तमिलनाडु कवर कर चुके होंगे केरला कवर कर चुके होंगे गुजरात इसमें कवर कर लेंगे नॉर्थ ईस्ट पूरा कवर कर चुके होंगे और नए राज्यों को मिला के तीन इसमें नए राज्य भी जुड़ेंगे फोर्थ फेज में एटीन अप्रैल को गजट नोटिफिकेशन होगा और डेट ऑफ पोलिंग वुड बी थर्टींथ ऑफ मे डेट ऑफ काउंटिंग इन दर कंट्री वुड बी फोर्थ ऑफ जून फॉर ऑल बाई इलेक्शन फॉर दी असेंबली इलेक्शन फॉर दी पार्लियामेंट्री इलेक्शन इसमें तेलंगाना आंध्र, उड़ीसा वुड स्टार्ट एंड बाई दैट टाइम अदर देन दैट एंटायर साउथ इंडिया वुड बी कम्प्लीट एंटायर वेस्टर्न इंडिया वुड बी कम्पलीट नॉर्थ ईस्ट वुड बी कम्प्लीट और फिफ्थ फेज छब्बीस अप्रैल से शुरू होगी और बीस मई तक चलेगी बीस मई तक डेट ऑफ पोल होगी बीच में नॉमिनेशन स्क्रूटनी और विड्रॉवल की डेट्स रहेंगे फेज फाइव में फोर्टी नाइन पोल फेज सिक्स में फिफ्टी सेवन स्टार्टिंग फ्रॉम द गजट नोटिफिकेशन ऑन ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर इसका मैप कुछ इस तरह का दिखाई देगा कि मोस्टली यूपी बिहार बंगाल उड़ीसा और साथ में कुछ नॉर्थ का पोर्शन चालू रहेगा लास्ट फेज सेवेंथ फेज नोटिफिकेशन विल बी ऑन सेवेंथ ऑफ मे बंगॉल बिहार ओडिसा श्रोते हो वर्ष दोन हजार चोवीस जगातल्या महत्वाच्या देशांमध्ये निवडणुका होत आहेत त्यामध्ये भारताचाही समावेश आहे भारतामध्ये होणाऱ्या लोकसभा निवडणुकीसाठी गेल्या दोन वर्षांपासून तयारी सुरू आहे आज जाहीर झालेल्या वेळापत्रकानुसार कोणत्या राज्यात किती टप्प्यात मतदान होईल याविषयी बोलताना मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार यांनी अधिक माहिती दिली जो सिंगल फेज सिंगल पोल डेट है वो बाईस स्टेट में होगी दो राज्य चार बार में जाएंगे कर्नाटका राजस्थान त्रिपुरा मणिपूर तीन फेज में दो जाएंगे छत्तीसगड असम चार फेज में तीन जाएंगे ओडिसा मध्य प्रदेश झारखंड फाईव्ह फेज मे दो जाएंगे महाराष्ट्र अँड जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर की हर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए एक फेज होगी और सात फेज मे तीन जाएंगे उत्तर प्रदेश बिहार अँड वेस्ट बंगाल श्रोते हो निवडणूक प्रक्रियेत तंत्रज्ञानाचा वापर करण्यात आला आहे त्यामुळे मतदारांची माहिती मिळवणं अगदी सोपं झालं आहे निवडणूक आयोगाच्या नो युअर कॅन्डिडेट ऍप वरून आता उमेदवाराची माहिती मिळणार आहे महत्वाचं म्हणजे मिथ वर्सेस रियालिटी हे नवीन पेज निवडणूक आयोगाच्या वेबसाइट वर दिसणार आहे याविषयी मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार यांनी सांगितलं वी आर ऑल्सो ग्रेटली टेक्नॉलॉजी इन थ्री फॉर हेल्प ऑफ वोटर फॉर हेल्प ऑफ द इलेक्शन मॅनेजमेंट एजन्सीज मशीनरी अँड ऑल्सो फॉर पॉलिटिकल पार्टीज अँड भी वोटर पूरे देश में उसका एपिक नंबर से बूथ कहां है उसका एपिक डाउनलोड करना है इफ ही हैज़ ए मोबाइल नंबर हिज और कैंडिडेट यू हैव इन योर हु आर कंटेस्टिंग सो देर इज एन एप्लीकेशन कॉल्ड नो योर कैंडिडेट तो उस कैंडिडेट की कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड तो नहीं है उसके खिलाफ में केसेस तो नहीं है उनके क्या असेट्स हैं क्या लाइबिलिटीज हैं ये सारी चीजें केवाई के, के एप्लीकेशन में वोटर्स को देखने का अधिकार है उनको मिलेंगी और जिस किसी का भी क्रिमिनल रिकॉर्ड है किसी भी कैंडिडेट का उसको तीन बार न्यूज में देना पड़ेगा टीवी में देना पड़ेगा पॉलिटिकल पार्टी को भी ये बताना पड़ेगा कि आपको उस कॉन्स्टिट्यूंसी में क्रिमिनल कैंडिडेट बैकग्राउंड के खड़ा करना पड़ा तो बाकी क्यों नहीं मिला आप बताइए व्हाट इज द बेसिस ऑफ द सिलेक्शन ऑफ ए कैंडिडेट हु हैज हुए क्रिमिनल बैकग्राउंड देन इन ऑर्डर टू क्लीन अप द एंटायर सिस्टम वॉन्ट टू यूज द टेक्नोलॉजी विद द हेल्प ऑफ दिटीजन्स सिटीजन्स बी प्लीज विजिलेंट सो सी विजिल ऐप में कोई भी शिकायत अगर किसी सिटीजन्स को किसी वोटर को करनी है कहीं पर भी कोई पैसा बांटने का केस है फ्री बी बांटने का केस है एक्सेस कैंपेनिंग का केस है जस्ट टेक ए फोटो टाइप टेक्स्ट सेंड इट टू अस वी विल कैप्चर योर लॉन्गिट्यूड एंड लेटीट्यूड आर सेल्स आप कहाँ पर खड़े हैं ये हम अपने से आपकी मोबाइल की लोकेशन से समझ लेंगे जो देंगे श्रोते हो भारतात एकूण सत्त्याण्णव कोटी नोंदणीकृत मतदार आहेत यामध्ये अठरा ते एकवीस वयोगटातील एकवीस कोटी पन्नास लाख मतदार आहेत यामध्ये पंच्याऐंशी लाख मुलींचा समावेश आहे यावर्षी एक कोटी ब्याऐंशी लाख मतदारांनी प्रथमच नोंदणी केली आहे महत्वाचं म्हणजे एकूण मतदारांमध्ये शंभर वर्षांवरील मतदारांची संख्या दोन लाख आहे तर अठ्ठेचाळीस हजार तृतीयपंथी मतदार आणि पंच्याऐंशी लाख मतदार पासष्ट वर्षाहून अधिक वयाचे आहेत यामधील चाळीस टक्क्यांहून अधिक अपंग असलेले मतदार आणि पंच्याऐंशी वर्षांहून अधिक वयाच्या मतदारांसाठी फॉर्म बारा डी ची सुविधा प्रथमच उपलब्ध करून देण्यात येणार आहे याविषयी मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार म्हणाले हा वुड बी एन्शुअर दॅट इट इज ऑल्सो इन्क्लुसिव्ह इन्क्लुसिव्ह इन द सेन्स एटी फाईव्ह प्लस जितने वोटर्स उनके हम घर जाके बोट लेने के लिए तयार नॉमिनेशन से पहले सबके घर में हम फॉर्म ट्वेल्व डी पहुंचाएंगे देश के कुछ हिस्से में घर से वोटिंग हो चुकी है असेंबली इलेक्शन में कुछ राज्यों में अभी नहीं हुई है अब इस बार पूरे देश में पहली बार ये व्यवस्था एक साथ लागू होगी कि जो पिचासी वर्ष से ऊपर के मतदाता हैं, जो पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं 40 इयर्स एंड 40 परसेंट से ज्यादा की जिनको डिसेबिलिटी है वो सब के पास हम फॉर्म पहुंचाएंगे अगर वो ये ऑप्ट करेंगे वो बूथ पर नहीं आना चाहते घर से करना चाहते तो हम घर में जाएंगे एक आदमी का वोट लेने घर में जाएंगे हालांकि हमारा तजुर्बा यह है कि ज्यादातर लोग उस एज के बूथ पर आना चाहते हैं बिकॉज दे हैव कंसिस्टेंटली बीन पार्ट ऑफ आर डेमोक्रेसी उनको वॉलन्टियर्स और व्हील की सुविधा वहां उपलब्ध रहेगी नाउ जब ये बूथ बनाए तो हमने अपने पर्सनल को जो टीम्स हैं उनको बहुत अच्छे से ट्रेन करके तैयार किया दे आर सेंटिनल्स ऑफ डेमोक्रेसी आई मीन हमारे जितने एम्प्लॉयज हैं वो सब तैयार रहेंगे इस बात के लिए कि दैट दैट वेयर एवर इट टेक्स दे विल वॉक एन एक्स्ट्रा माइल माइल सो वोटर्स डोंट हैव टू पहाड़ के बर्फ में भी जाएंगे जंगल में भी जाएंगे नदी में भी जाएंगे घोड़े पर भी जाएंगे काठ के ब्रिज पर भी जाएंगे हेलीकॉप्टर से भी जाएंगे हाथी से भी जाएंगे बर्फ में भी चलेंगे म्यूल से भी जाएंगे सिर्फ हर जगह पहुंचेंगे इसलिए ताकि वोटर अपना वोट दे सके श्रोते हो निव प्रक्रिया पर्यावरण दृष्टि अनेक निर्णय घे आ बोलता ना, मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार फ्रेंड्स, वी आर कॉन्शियस अबाउट दी सस्टेनेबल इलेक्शन एज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स दी एनवायरमेंट तो एनवायरमेंटली सस्टेनेबल इलेक्शन हो, इसके लिए भी हमने सुझाव इसके लिए भी हमने डायरेक्शन अपने इलेक्शन मशीनरी को दी है वेस्ट मैनेजमेंट किसी भी पोलिंग स्टेशन पे पोलिंग के बाद में दिखाई नहीं देना चाहिए आप उसको कलेक्ट करें डिस्पोजल करें और टीम्स के साथ में सेंड देम टू वेरियस डिस्पोजल डिजल इट्स पार्ट ऑफ दी मेटेरियल अरेंजमेंट मिनिमल यूज पेपर का करें मैक्सिमम हमारी ई e बुक्स लागू हैं आप कभी भी हमारी वेबसाइट पे देख सकते हैं हर सब्जेक्ट पर ई e बुक है मोर एंड मोर कार्बन फुटप्रिंट्स को हम कम से कम किस तरह से कर सकते हैं रिसाइकलिंग मोर एंड मोर लेस एंड लेस पेपर वर्क ऑल दैट इज श्रोते हो मुख्य निवडणूक आयुक्त राजीव कुमार यांनी निवडणूक म्हणजे लोकशाहीचा उत्सव असल्याचं सांगितलं या उत्सवात लोकशाहीचे विविध रंग आणि छटा उमटत असतात आणि या उत्सवात देशाचे सर्व घटक सहभागी होतात अशा शब्दांमध्ये त्यांनी निवडणुकीची ओळख करून दिली यासोबतच देशातल्या सर्व नागरिकांसाठी मतदान करणं ही एक ऐतिहासिक संधी असून नवोदित मतदारांसह देशभरातील जास्तीत जास्त मतदारांनी मतदानाच्या अधिकाराचा वापर करावा असं आवाहन देखील त्यांनी केलं श्रोते हो आपला वृत्तविशेष हा कार्यक्रम आपण न्यूज ऑन आर या ऍपवरही लाईव्ह ऐकू शकता यासोबतच आमच्या मुंबई एअर न्यूज या युट्यूब वाहिनीवर कार्यक्रमाचं ध्वनीमुद्रण आपल्याला कधीही ऐकता येईल याबरोबरच आजचा वृत्तविशेष हा कार्यक्रम संपला हा कार्यक्रम आकाशवाणी मुंबईच्या प्रादेशिक वृत्त विभागानं सादर केला संपादक आणि सादरकर्त्या सरस्वती कुळेकर निर्मिती राजेश सेजवळे लेखन आणि समन्वय रवींद्र वसंतराव लोखंडे आणि निवेदन अदिती बापट